Good morning, all of you. Welcome in the second session. And all of you know that today we are discussing the features of Google Drive, the importance of Google Drive in our day-to-day life, and how we can upload our files, our folders, and how we can keep all these things, this data related to our study safely and in secure locker. So what is actually Google Drive? Google Drive is a kind of locker, a safe, where your data is safe. You cannot lose it. If there is any technical glitch in your device or computer, so this drive plays an important role when you are studying some particular course. You are a student, you are a teacher, or some professional. Your data is very important. And Google Drive, it's a kind of place where you can very safely keep your data without any kind of tension. I'm sharing the screen now. Okay, we are here. I'm sharing the screen so that I can continue with the discussion. This is my Google Drive, and as I have told you in the first session, that if you want to keep all your files, your data, in a very safe place, this Google Drive is the best, I think, place to keep your data. Now, in the last session, we have come to know how to upload a file or upload a folder which has many files in our Google Drive. Now, what we can do with our file, we have to learn it. See, this is our file, and what you can do with it. As I have told you, that you can preview it, you can open with Google Documents, or you can open with the other Google apps. You can share it, as I have told you, how to share a file. You can get link also. For example, if you click this thing, you get a link of this particular file. You can share, or you can give link also. Like, for example, this is the link here. Or see on the page, on the left side, it is written copy link. So if you will click here, the link is copied. And if you want to share this link in some WhatsApp group or some group related to your class, or the WhatsApp number of your teacher, you can copy the link from there, and you can paste the link here. So this link is pasted here, and you can send this file with the help of link to the person you want to send, like your teacher. So I'm not sending here. You can send very clearly. So this is the thing that you can do with your files. Now, one more feature is there, like this one. See, these three dots are very important in your Google Drive. Click here, you can share, you can get link, you can get your location of the file, where is your file exactly. You can add a shortcut to Drive also.
A shortcut icon can be used here. You can move file to another places. Like if I click this one, you can move this file to another place. Like you can click the file to computers. You can keep the files in shared with me, or you can start the file. As means whatever you want to do, जो भी चीज आप करना चाहते हैं कर सकते हैं. Then, for example, sometimes it happens that we are in a place where there is no internet. कई बार ऐसा होता है कि अगर हमारा Google Drive में फाइल हो और हम ऐसी जगह पर हैं, ऐसे हिली एरिया पर हैं या ऐसे एरिया पे हैं जहाँ पर वो डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं हो सकता, इंटरनेट नहीं है वहाँ पर, फॉर एग्जांपल, तो क्या क्या करना चाहिए? जो फाइल्स आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, मीन्स यू हैव टू वर्क एवरी टाइम विद इट, आपकी पढ़ाई लिखाई से स्टडी मटेरियल है, तो उसको हमें क्या करना चाहिए? अवेलेबल ऑफलाइन. ये देखो इधर जो तीन डॉट्स है, ये जो हमारा जो मटेरियल है, फाइल है, ये जो तीन डॉट्स है, यहाँ पर एक ये जो ऑप्शन है जो दिख रहा है, यू कैन सी द ऑप्शन अवेलेबल ऑफलाइन. इसका मतलब होता है कि इंटरनेट अगर नहीं भी रहेगा, जहां पर नेट नहीं भी रहेगा, तो वहां पर भी आप इस पर काम कर सकते हैं, इसको व्यू कर सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं. तो अवेलेबल ऑफलाइन को आप क्लिक करना है. तो यहां पर देखो लेफ्ट साइड में लिखकर आ गया मेकिंग वन फाइल ऑफलाइन, मतलब कि आपने उसको क्लिक कर दिया. अवेलेबल ऑफलाइन करने का मतलब नेट नहीं भी रहेगा तो आप इसको पढ़ सकते हो, इस पर काम कर सकते हो. इट्स अ वेरी गुड फीचर, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर ऑल्सो, बिकॉज समटाइम्स वी आर इन अ प्लेस. हम यहाँ पर जैसे एग्जाम का समय, कुछ दिन पहले का समय है, हम ऐसी जगह गए जहाँ पर इंटरनेट ही नहीं आता, अच्छे से नहीं आता, ये अवेलेबल नहीं रहता कुछ समय के लिए. तो एट द टाइम वॉट यू शुड मेक द इम्पॉर्टेंट फाइल्स, जो भी आपकी इम्पॉर्टेंट फाइल्स है उसको अवेलेबल ऑफलाइन का उसको क्लिक करना है. जैसे ये क्लिक किया तो बंद हो गया, और फिर से अगर मैं क्लिक करूंगा तो ब्लू जो आ जाएगा, तो ब्लू देखोगे आप तो वो ऑन है, मतलब ऑफलाइन अवेलेबल है. इसमें एक और ऑप्शन है रीनेम करने का. फॉर एग्जाम्पल, ये जो फाइल का आपने नाम दिया, आपको लगता है कि इसमें कुछ चेंजेस करना है, यू वॉन्ट टू राइट समथिंग, तो उसको रीनेम कर सकते हैं, उसमें चेंजेस ला सकते हैं. रीनेम को क्लिक करो. रीनेम को जैसे क्लिक करोगे तो एक बॉक्स अपीयर होगा, इट विल अपीयर ऑन द स्क्रीन. जैसे ये अपीयर हुआ है, इसमें आपको लगता है कि एक शब्द जोड़ना है, सर्टिफिकेट कोर्स इन डिजिटल स्किल. मुझे लगता है कि फॉर एग्जाम्पल सर्टिफिकेट ऑनलाइन इसको मुझे लिखना चाहिए था, अगर मुझे लगता है तो इसको मैं ऑनलाइन इसमें वर्ड यूज करूंगा और इसको ओके करके रीनेम कर दूंगा, तो रीनेम हो जाएगा. अगर आपको लगता है कि नहीं, वो पहले वाला ही ठीक था, तो उसको अंडू कर देना. जैसे ही अंडू करेंगे तो एक्शन अंडन, मतलब वो पहले की तरह ही नाम हो गया. सो वॉट यू कैन डू, यू कैन रीनेम योर फाइल. तो ऑल दीज फीचर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू शुड नो इट. सो वो एंड द अदर थिंग, यू कैन व्यू डिटेल्स ऑल्सो. इसके डिटेल्स आप जान सकते हो, किस प्रकार के इसमें डिटेल्स है, एंड किस टाइप की फाइल है, किस दिन इसको मॉडिफाई किया गया, चेंज किया गया, एडिट किया गया, किस दिन ओपन किया गया, क्या किसी को परमिशन है क्या डाउनलोड करने की, ये सब चीजें इसमें डिटेल आपको पता चल जाएगा. एक्टिविटी से रिलेटेड इसमें जो है, अगर आप व्यू करना चाहें तो वो भी देख सकते हैं कि इसमें क्या आ रहा है, कि एक्टिविटी मतलब ये फाइल के साथ क्या एक्टिविटी हुई. अभी थोड़ी देर पहले मैंने रीनेम किया इसको, तो देखो ये कट किस में आया, इसमें लिखकर आ रहा है यू रीनेम्ड एन आइटम.
इसमें मतलब कुछ आपने रीनेम किया है, फिर इसमें भी कुछ आ रहा है, इसमें लिखा है, कमेंट किया है, एडिट किया है, इतनी तारीख को इतने बजे आपने ये कमेंट किया, मीन्स एवरी काइंड ऑफ डिटेल, एवरी काइंड ऑफ एक्टिविटी कैन बी सीन हियर। हर प्रकार की एक्टिविटी ये आप देख सकते हो जो व्यू डिटेल्स में है। मेक अ कॉपी में मैंने बताया था दैट इफ यू वांट टू डुप्लीकेट दिस कॉपी, सेम फाइल आपको और चाहिए तो इसको क्लिक करो मेक अ कॉपी, तो आप देखोगे कि एक और कॉपी आपके ड्राइव जो है ड्राइव में आपको दिखाई देना शुरू होगी। तो देखो ये दो कॉपीज हो गई, अब इसकी हमें दो कॉपीज की जरूरत नहीं है फॉर एग्जाम्पल, तो हम क्या करेंगे, हम उसको हटा देंगे ये वाली फाइल को, हमें लगता है वी कैन रिमूव इट, अगर हमें चाहिए तो हम फिर से कॉपी कर लेंगे इसको। एक और फीचर इसमें जो है विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फॉर एग्जाम्पल कि आपने काम ही इसमें किया है, इफ यू हैव डन वर्क इन गूगल डॉक्स में जाके ही इसमें काम किया है आपने ड्राइव में, और आपको कहीं वो शेयर करना है या आपको डाउनलोड करना है किसी काम के लिए, तो देर इज ऑप्शन ऑफ डाउनलोड। तो डाउनलोड को जैसे क्लिक करेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये फाइल को आपको डाउनलोड करना है, तो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू क्लिक दिस ऑप्शन, इसको क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक करोगे आप तो वो डाउनलोड हो जाएगी, और डाउनलोड होने के बाद में कहाँ पर उसको सेव करना है इसके लिए ये आपके कंप्यूटर का, आपके लैपटॉप का, ये मोबाइल का ये ऑप्शन खुलेगा, और इसमें फॉर एग्जांपल अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ पर तो आपको क्या करना पड़ेगा, डेस्कटॉप पर अगर आप करना चाहते हैं या ऑनलाइन एक्टिविटीज में करना चाहते हैं, जो भी खासकर डेस्कटॉप पर हम करते हैं, तो इसको क्लिक करेंगे डेस्कटॉप को, और फिर क्या करेंगे यहाँ पर आके जो सेव का ऑप्शन है इसको सेव करेंगे। मुझे इसको डाउनलोड नहीं करना है, मुझे सेव नहीं करना है तो मैं नहीं करूँगा, मगर आपको जैसे करना है डेस्कटॉप पर तो डेस्कटॉप को क्लिक करिए यहाँ पर, और यहाँ पे जैसे ही सेव करेंगे यहाँ पर इट विल बी द फाइल विल बी सेव्ड ऑन डेस्कटॉप। सो दिस इज द फीचर ट्राई टू, एंड द लास्ट फीचर विच इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, इफ यू डोंट नीड द फाइल, अगर आपको जरूरत नहीं है फाइल की तो आप रिमूव कर सकते हैं। सो वॉट आर द ऑप्शंस, फर्स्ट ऑफ ऑल प्रीव्यू कि आप प्रिंट आउट के पहले दे सकते हैं, ओपन कर सकते हैं गूगल डॉक्स में या दूसरे ऐप में, यू कैन शेयर, शेयर जो ये जो ऑप्शन है इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, शेयरिंग का जो पार्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान में रखना आपको जरूरी है, सही तरीके से करना जरूरी है। यू कैन शेयर फाइल विद योर टीचर्स विद योर फ्रेंड्स, रिमेंबर दैट जब आप शेयर कर रहे हो तो किस प्रकार से वो शेयर करना है, सिर्फ देखने के लिए कि वो फाइल देख सकें, जैसे फॉर एग्जाम्पल फिर से मैं रिवाइज कर देता हूँ, शेयर को क्लिक करोगे तो एक पेज ऐसा इस ढंग का खुलेगा, इसमें तीन प्रकार की चीजें हैं, इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा कि किसके साथ शेयर कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल मैं इनके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पर ईमेल मेंशन कर दिया। अब ये जो फाइल मैं शेयर कर रहा हूँ, आई एम शेयरिंग, वो कौन से काम के लिए शेयर कर रहा हूँ, क्या मुझे राइट देना है उसे, अगर मैं अपनी फाइल अपना डेटा शेयर कर रहा हूँ तो उसको क्या अधिकार देना है करने का, क्या कर सकता है वो फाइल के साथ, तीन ऑप्शन है, या तो व्यू कर सकता है सिर्फ देखेगा ओपन करके, या कमेंट कर सकता है उस पर, अपने विचार लिख सकता है कि वो अच्छा है नहीं है इसमें ये गलतियां हैं जो भी है, या फिर एडिटर, एडिटर का मतलब आपकी फाइल के जो डिटेल्स हैं ही कैन चेंज। तो जैसे नॉर्मली क्या होता है, इफ यू आर अ स्टूडेंट, अगर आप स्टूडेंट हो और अपने टीचर को दे रहे हो वो फाइल शेयर कर रहे हो, तो आप कमेंट के लिए कर सकते हो और एडिटर के लिए भी कर सकते हो, कमेंट के लिए टीचर सिर्फ कमेंट कर पाएगा,
अगर आपको लगता है उसमें करेक्शंस करना चाहिए तो आप एडिटर का दोगे, क्लिक करोगे, जिससे कि वो एडिट कर सके, करेक्शंस कर सके उसमें। अगर अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर रहे हैं अगर आप, तो आप व्यूअर का कर सकते हो सिर्फ, जैसे सिर्फ जो देख के पढ़ सके, चेंज नहीं कर सके कुछ भी। अगर टीचर स्टूडेंट को स्टडी मटेरियल कोई दे रहे हैं तो नॉर्मली ही शेयर्स विद व्यूअर, तो वो सिर्फ देखने के लिए, पढ़ने के लिए, नॉट फॉर कमेंट्स एंड एडिटिंग, ये दो चीज के लिए नहीं, सिर्फ व्यूइंग के लिए। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, जब भी आप शेयर कर रहे हैं फाइल तो तीनों में से सिलेक्ट करना है कि आप किसके साथ शेयर कर रहे हो, और उसके हिसाब से आपको शेयर करना है फाइल। टीचर के साथ कर रहे हो तो एडिटर का कर सकते हो, और अगर फ्रेंड के साथ कर रहे हो तो व्यूअर का कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि सिर्फ कमेंट आना चाहिए, वेदर इट इट्स अ गुड डेटा, आपने अच्छा टॉपिक लिखा है कि नहीं, बस सिर्फ कमेंट के लिए चाहिए, तो कमेंटेटर का आप कर सकते हो। एंड आफ्टर दैट ये जो चीज है इसको सेंड करना है, ये ईमेल पर और गूगल ड्राइव पर आपके उनके चले जाएगा जिनके साथ आप शेयर कर रहे हो। यू कैन कॉपी द लिंक ऑल्सो, कॉपी करके आप व्हाट्सएप में भी भेज सकते हो ये लिंक, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आई हैव टोल्ड यू। सो दिस इज द थिंग, ऑल दीज ऑप्शंस आर वेरी इंपॉर्टेंट। प्रीव्यू का, ओपन विद शेयर, गेट लिंक का अभी मैंने बताया, लोकेशन आप फाइल का लोकेशन देख सकते हो, शॉर्टकट बता सकते हो ड्राइव को, मूव कर सकते हो ये फाइल को, स्टार कर सकते हो, इम्पोर्टेंट है, अवेलेबल ऑफलाइन का ये ऑन कर सकते हो कि इफ यू डोंट हैव इंटरनेट कनेक्शन तो आप इस पर काम कर सकें, रीनेम कर सकते हो फाइल को अगर नाम में चेंजेस चाहिए तो, डिटेल्स देख सकते हो जो कि मैंने बताया, यू कैन सी द डिटेल्स, यू कैन डुप्लीकेट द कॉपी, यू कैन मेक अ कॉपी एंड वर्क ऑन इट। आपको लगता है कि एक और कॉपी चाहिए आपको, उस पे आप रफ काम करोगे, कुछ करेक्शन करोगे, रीराइटिंग करोगे, तो आप डुप्लीकेट कॉपी बना सकते हो। यू कैन डाउनलोड इट ऑल्सो, डाउनलोड भी कर सकते हो कॉपी, अपने डेस्कटॉप पर रख सकते हो अगर उस पर कुछ काम करना है आपको, और अदरवाइज यू कैन रिमूव इट ऑल्सो, रिमूव यू कैन थ्रो इन द डस्टबिन ऑल्सो इफ यू डोंट नीड दैट पर्टिकुलर फाइल। सो दीज आर द फीचर्स, दीज आर द इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ गूगल ड्राइव, एंड माई सजेशन इज दैट वेन एवर यू आर प्रिपेयरिंग एनी डाटा, क्रिएटिंग एनी डाटा, ट्राई टू क्रिएट इन गूगल ड्राइव, बिकॉज इफ यू विल डू इन डू योर वर्क इन गूगल ड्राइव, यू विल नेवर लूज योर डेटा एंड यू विल बी विदाउट एनी काइंड ऑफ टेंशन दैट वॉट एवर वर्क यू आर डूइंग, योर वर्क इज सेफ एंड विद ऑल द फीचर्स यू कैन कनेक्ट विद योर फ्रेंड्स, यू कैन कनेक्ट विद योर टीचर, यू कैन कनेक्ट विद योर स्टूडेंट्स एज अ प्रोफेशनल। सो आई थिंक दैट दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर्स, एंड द अदर फीचर्स विच आर रिमेनिंग वी विल डिस्कस इन द अदर सेशंस। आई एम स्टॉपिंग शेयरिंग हियर नाउ, एनी क्वेश्चंस? इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रिलेटेड टू इट द फीचर्स यू कैन आस्क मी। यस, एनी क्वेश्चंस? यू कैन राइट द इन द चैट ऑल्सो, और अदरवाइज यू कैन गिव रिएक्शंस ऑल्सो।
So these are the features of Google Drive, and I think you have learned, you have come to know about all the features, and I expect that you will use all these features whenever you are creating any data, and you will keep your data safe and secure. Thank you very much for the session.